ओरिजिनल है, इसको हम लोग ने यहाँ से कट किया और अभी मैं आपको साउंड सुनाता हूँ। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज के इस वीडियो में हम लोग ये RX 100 का साउंड है उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करने वाले। साउंड वो जो ब्लास्टिंग इफेक्ट आता है वो नहीं आ रहा है, तो वो कैसे लाने का वो मैं आपको पूरा डिटेल में वीडियो इस पर रहने वाला अपना उसमें दिखाने वाला हूँ मैं, तो पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। तो अभी फ़िलहाल गाड़ी का साइलेंसर एकदम ओरिजिनल है और इसके अंदर मफलर भी ओरिजिनल ही है, तो मैं आपको ओरिजिनल साउंड कैसा है वो चालू करके बताता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं ये एकदम ओरिजिनल स्टॉक साउंड है गाड़ी का। मैं अभी आपको मफलर भी निकाल के बताता हूँ। तो आप देख सकते हैं एकदम ओरिजिनल मफलर है, इसको हम लोगों ने कुछ चेंज नहीं किया है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा कट करेंगे इधर से और इसमें एक थोड़ा अल्ट्रेशन करेंगे, मैं आपको बताता हूँ। तो हम लोग ने ऐसे कुछ इसमें अल्ट्रेशन किया है। ये मफलर है ओरिजिनल है, इसको हम लोग ने यहाँ से कट किया और इसके अंदर ये पाइप वेल्ड किया है। तो ये पाइप एक्चुअल में क्या है मैं आपको बताता हूँ बाद में, पहले इसको साउंड सुनाता हूँ आपको। तो आप देख सकते हैं एकदम वो ब्लास्टिंग वाला इफेक्ट आ रहा है। देख रहे हैं आप एकदम प्रॉपर ओरिजिनल साउंड आ रहा है गाड़ी का एकदम। तो आप ये कोई भी साइलेंसर में कर सकते हैं, गाड़ी का आवाज़ ऐसे सेम टू सेम हो जाएगा। तो ये मैंने क्या किया है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। तो ये जो हम लोग ने पाइप इसके आगे लगाया है, ये गाड़ी का शॉक अब्जर्वर रहता है, उसका जो स्टील वाला पाइप रहता है ना, वो ये पाइप है। तो आप ये कोई भी गाड़ी का ले सकते हैं, मैंने ये RX 100 का लिया है। सिर्फ आपको इसका साइज़ देखना है, बस ये इसमें प्रॉपर फिट हो जाता है। और अगर आपको थोड़ा सा आवाज़ में चेंज चाहिए तो इसको आप हल्का सा थोड़ा सा शॉर्ट कर सकते हैं, पर ये ऐसा पूरा रखेंगे तभी भी प्रॉपर ही आवाज़ आ रहा है, आपने देखा ही है। तो यही था आज का वीडियो। आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो पे कमेंट करके बताएं कि आवाज़ कैसा है। थैंक यू।